तो दोस्तों आपको देख सकते हैं, ये है पुराने समय का रेलवे फाटक। तो इसको किस तरह से उठाया जाता है, ये इसका हैंडल बार हो गया है जिससे फाटक उठाया जाता है और गिराया जाता है। और उठाने का प्रोसेस जो है, ये इस हैंडल को घुमाया जाता है ताकि दूसरी साइड का जो आपका फाटक वगैरह जो होता है, जो गिरता है और उठता है, वो इसका काम है। उस हैंडल बार से घुमाने से दूसरा फाटक खुलता है और बंद होता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को।